कवितास किचन में आपका स्वागत है दोस्तों। आज जो मैं काढ़ा और कैंडी आपसे शेयर करूंगी उसे आप सप्ताह में 2 से 3 बार ले सकते हैं। और यदि 15 दिन के भीतर आप ठीक नहीं होते हैं तो आप डॉक्टर की सलाह लेके डॉक्टर को चेकअप कराएं। और यदि आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाएं और रेसिपी के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, प्लीज़ उसे ज़रूर क्लिक कीजिए। इसे क्लिक करने से इंटरनेट खर्च नहीं होता है, बस व्हाट्सएप के मैसेज की तरह आपके पास रेसिपी के मैसेज पहुँच जाते हैं। तो चलिए बनाते हैं काढ़ा। तो यहाँ पे हमने 300 ml पानी ले लिया है। तो पानी की मात्रा आप कम ज़्यादा ना करें, 300 ml ही ले, एक बड़ मीडियम ग्लास। इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, नमक डाल देंगे, अजवाइन डाल देंगे। अब धनिया जो साबुत लिया है हमने, आप चाहे तो यहाँ पे मेथी भी ले सकते हैं। और ये जो बड़े इंग्रेडिएंट्स है मोटे, उन्हें हम कूट के डालेंगे। तो ये मेरे पास है जायफल। तो जायफल की भी तासीर गर्म होती है, तो इसे भी हम इसमें मटर के दाने जितना आधा टीस्पून कद्दूकस करके डाल देंगे, जिससे कि आपकी खांसी और ज़ुकाम जल्दी ठीक होगी। इसकी चाय भी बनती है, इसकी चाय बना के भी आप पी सकते हैं। तो अब इसे उबलने देते हैं। और ये जो मोटे इंग्रेडिएंट्स है इन्हें हम कूट के डाल देंगे। तो ये देखिए, ये है गिलोय। ये गिलोय बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है, इससे एनीमिया रोग भी ख़त्म होता है। देखिए, इसके पत्ते इस प्रकार के होते हैं, इसकी टहनी और पत्ते सभी काम के होते हैं, लेकिन हम अभी टहनी को उपयोग में लेंगे। तो इस तरह की 2 टहनी हमने कटिंग कर ली है, इसे हम मोखली में डाल देंगे। और ये 10 से 12 हमने काली मिर्च ले ली है। अब ले लेंगे हम तुलसी के पत्ते। तो 4 बड़े पत्ते ले लिए हमने। सूखी अदरक ली है शॉर्ट। और ये हमने ले लिए लीली पीपल, इसको पीपला भी बोलते हैं। लौंग लिया और जायफल हमने डाल दिया है। ये गुड़ हम पूरा काढ़ा उबलने के बाद डालेंगे। तो यदि आप लीली पीपल, जो पीपला बोलते हैं, उसे आप पुराना किराना स्टोर से ही कलेक्ट कीजिए, क्योंकि हर नई किराना स्टोर पे ये मिलते नहीं हैं। ये खांसी जुकाम में और लड्डू में डालने के काम में आती है। तो इन्हें हम दरदरा करके इस काढ़े में डाल देंगे। ये देखिए, अब इसे मध्यम आंच पे 20 से 25 मिनट तक उबलने देते हैं। बिल्कुल मध्यम आंच पे उबलने देते हैं, चौथाई भाग होने तक। तो वो उबलता है, तब तक हम कैंडी रेडी करते हैं। तो यहाँ पे हमने हल्दी पाउडर ले लिया 1 चम्मच, नमक डाल देंगे, जिससे कि आपकी खांसी जल्दी ठीक होगी। हल्दी पाउडर एंटीबायोटिक होता है, तो इससे खांसी आपकी जल्दी ठीक होती है। 2 चम्मच के करीब हमने गुड़ लिया है। गुड़ की मात्रा आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें गुड़ की मात्रा डबल कर सकते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे 2 चम्मच लिया है। इसके बाद हम थोड़ा सा 1 चम्मच के करीब इसमें और डालेंगे। और ये आधा टीस्पून जितना हमने नमक लिया, उतना हमने यहाँ पे जायफल ले लिया है, इसे भी हम इसी में मिक्स कर देंगे। और यदि बहुत ज़्यादा सूखा रहेगा तो इसमें हम पानी डालेंगे। तो ये देखिए, बहुत ज़्यादा सूखा लग रहा है। इस तरह से यदि आपका गुड़ सूखा है तो आप उसे ओखली में डाल के ही हल्दी गुड़ को और साथ में कूट लीजिए, जिससे कि इसमें नमी आ जाएगी। तो ये बहुत ज़्यादा नरम है गुड़, तो हमने इस तरह से ही प्लेट में लेके ही इसे मसल लिया है। 1 चम्मच गुड़ हमने और ले लिया है, क्योंकि हल्दी बहुत ज़्यादा कड़वी लगती है खाने में, पर ये एंटीबायोटिक रहती है, इससे आपका गले का दर्द भी ख़त्म हो जाता है। तो आप ज़रूर इस तरह की गोली बना के रख सकते हैं, किसी भी मौसम में आप इस तरह की गोली ले सकते हैं। तो ये देखिए, इसमें हम आधा टीस्पून के करीब पानी डाल देंगे। इसमें ऑयल और घी ना डालें, पानी डाल दिया हमने आधा टीस्पून के करीब। ये देखिए, इसकी बॉन्डिंग अच्छे से हो गई है, ये बन रहा है। तो अब हम इसकी लोइयाँ तोड़ के और इसकी छोटी छोटी गोलियाँ बना लेंगे। क्योंकि मैं बड़े इंसान के लिए बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी बड़ी गोली बनाऊँगी। और मैंने गुड़ भी कम लिया है। तो बच्चों के लिए यदि आप बनाते हैं या बच्चों को खाने के लिए देते हैं तो आधी गोली ही दें आप, और 1 दिन में 1 बार ही दें। गोली देने के बाद आप बच्चों को पानी ना पिलाएं, हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगाया 1 बूंद के करीब। अब इस तरह से गोलियां बना के हम सभी गोलियां बना के बाउल में रख देंगे। सूखने के बाद ही हम डब्बे में डालेंगे, नहीं तो ये आपस में चिपक जाएगी। ये देखिए, गोलियां हमारी रेडी हो गई हैं बिल्कुल अच्छे से। अब हम काढ़े को चेक करते हैं। तो काढ़ा देखिए हमारा चौथाई भाग रह चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं गुड़, जो हमने लिया है 2 चम्मच के करीब गुड़ लिया हमने। इसे उबलने देते हैं। और यदि गिलोय को आप बार बार लाने में परेशानी होती है आपको, तो आप इसे इस तरह से कटिंग करके सुखा के भी रख सकते हैं। ये बाद में भी काम में आ सकती है, सूखी टहनियाँ भी।
तो यदि ये कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो प्लीज़ आप इस तरह के काढ़े को और गोली को काम में ना लें, क्योंकि इसकी तासीर होती है बहुत ज़्यादा गर्म। तो अब इस काढ़े को हम छलनी से छान लेंगे। और यदि पीने वाले यदि आपके बहुत लेट आते हैं रात को, तो आप इस काढ़े को बना के रख दीजिए, गुड़ उसमें पीने के वक्त ही डालिए। तो ये हमारा काढ़ा तो रेडी हो गया है, पर इसे पीने का फ़ायदा और इसे किस तरह से पीना चाहिए वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। तो ये देखिए आधा गिलास हो गया है। यदि छोटे बच्चे हैं तो आप इसे 2 चम्मच के करीब ही पिलाएं। 5 से 8 साल के बच्चे हैं तो इस तरह का बड़ा चम्मच लेके आप 2 चम्मच के करीब ही पिलाएं, ज़्यादा ना पिलाएं। और बड़े बच्चे हैं तो 4 चम्मच पिला सकते हैं। और बड़े इंसान हैं जैसे कि मम्मी पापा दादा दादी कोई भी है तो उसे आप 6 चम्मच के करीब पिला के विक्स लगा के चादर या रजाई ओढ़ा के बिना पंखे के ही सुलाए, जिससे कि ये काढ़ा और गोली काम करेगी और आपकी सर्दी जुकाम जल्दी ठीक होगी। स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। फिर भी यदि आप ठीक नहीं हो रहे हैं तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए। रेसिपी देखने के लिए आपका धन्यवाद। और रेसिपी के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, प्लीज़ उसे ज़रूर क्लिक कीजिए।